हाय व्यूवर्स, आज बनाते हैं स्टैंड मिर्ची का अचार। हमने हरी मिर्ची ली, धो धा के सुखाया, उन्हें बीच में से चीरा, कढ़ाई में तेल गरम करा, उसमें डाली अपनी सभी मिर्ची, फिर हमने डाला इसमें विनेगर, फिर डाले अपने मसाले, हमने डाला अमचूर पाउडर, कश्मीरी मिर्च, सौंफ और नमक। इसको अच्छे से मिक्स करा। फिर हमने इसको मिक्स करने के बाद इसमें हमारे पास थोड़ा सा अदरक का अचार पड़ा था। अगर जैसे थोड़ा बहुत अचार बच जाता है आपके घर में, वो आप इसमें मिक्स कर सकते हैं, इसका फ्लेवर और बढ़ जाता है। कई बार ऐसा होता है गेस्ट आ जाते हैं और अचार बोलते हैं कि दाल के साथ कुछ अचार है, तो आप इसे बना के उन्हें सर्व कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब।